नमस्कार दोस्त, मैं हूं सोनू विनायक और आप देख रहे हैं सोनू विनायक चैनल। और मेरे साथ एक ऐसे कलाकार हैं जो कई प्रकार से आवाज़ निकालते हैं। आइए मिलते हैं। क्या नाम है भैया? करण सहानी मेरा नाम है। आप सभी भोजपुरी दर्शकों को मेरा प्रणाम है। मैं छोटा मोटा एक कलाकार हूँ जो कि कभी कभी किसी का भी आवाज़ कभी कभी निकाल लेता हूँ। मैं एक टेम्पू का आवाज़ निकाल रहा हूँ, जो कि टेम्पू चलता है कैसे। एक और आवाज़ है कैसे मुर्गा बोलता है। एक और आवाज़ है लड़का कैसे रोता है। क्या बढ़िया बना दे आपके बीच में बड़े साहब के। बहुत सारे हैं, लेकिन नेक्स्ट टाइम मैं आपको सुनाऊंगा। जाने से पहले बता दें कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भैया के साथ मैं दूसरा वीडियो बनाऊँ, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। नमस्कार।